आज कुछ ज़्यादा हाइपर राइड हो जाएंगी तो उसके लिए सॉरी गाइस, क्योंकि भाई पुलिस आराम से चलते, इसके निकलने के बाद भाई स्टार्ट कर। और खेलूँगा भी कि खेलने के बाद देखता हूँ शायद कुछ माइंड फ्रेश हो। तो ये है मेरा साथ देने वाली विजिमाई। सो हेलो गाइस, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल, वेलकम बैक माय अनदर ब्लॉग। तो कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे, जहाँ भी होंगे मस्त होंगे। स्वागत है आप लोग का मेरे एक नए ब्लॉग में। भाई क्या बताऊं, आज कुछ अजीब सा हो रहा है मेरे साथ और कुछ अजीब लग रहा है भाई। रात के इस समय समथिंग बज रहे होंगे 10:07 भाई, और नींद मेरे को बिल्कुल भी नहीं लग रही थी। तो अपने लियो को लिया भाई और हाईवे पे चला आया भाई। यानी क्यों मेरे को नींद नहीं आ रही थी, बहुत वो अजीब सा लग रहा था। मतलब लगता है ना कभी कभी भाई कि हाँ कुछ करो भाई ने, तो फिर ऐसे थोड़ी। तो मैं लियो को लिया और निकल गया आज नाइट राइड के लिए। और आज कुछ ज़्यादा हाइपर राइड हो जाएंगी तो उसके लिए सॉरी गाइस, क्योंकि भाई आज मूड बहुत ही ज़्यादा ख़राब चल रहा है। तो उसके लिए सॉरी, अगर हाइपर राइड बहुत ज़्यादा हो जाएंगे तो आप लोग भाई, उसके लिए मैं पहले ही सॉरी बोल रहा हूँ। और जो होगा देखा जाएगा भाई। अब भी है इधर, तो चलते अभी कोई एकदम अच्छी सी जगह ढूंढते हैं जो माइंड को थोड़ा फ्रेश दे सके और दिल को थोड़ा सुकून पहुंचा सके। तो भाई क्या ही बताएं भाई, ऐसा आप लोगों के साथ ना हो तो ही अच्छा है। चलो आज भाई 390 मेरी लियो बेबी, थोड़ा सा ख्याल में रखना मेरा कि आज, क्योंकि क्या ही बताएं, मेरा हाथ आज मेरे कंट्रोल में नहीं रहेगा, कुछ भी हो सकता है। तो चलो रेडी। ओ माय गॉड, बोले ना भाई मेरा हाथ आज मेरे कंट्रोल में नहीं रहेगा भाई। रात के 10 बजे भाई मैं बाइक चलाने स्टार्ट किया हूँ भाई। लिटरली मेरे को भाई अंदर से इतना बुरा लग रहा है ना, मैं क्या ही बताऊँ भाई। यहाँ पे रोड थोड़ी गड़बड़ है भाई, आराम से। खोजते कोई अच्छी जगह भाई, जो थोड़ा सा एकांत तो कोई हो वहाँ नहीं। भाई साहब भाई आज हाइपर राइड बोले तो, और हाइपर राइड होगी भाई। ओ भाई फैंटम वाला स्लो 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 भाई को पुलिस आराम से चलते, इसके निकलने के बाद भाई स्टार्ट कर। हाँ भाई सांस फूल रही है मेरी, सांस फूल रही है मेरी भाई। मेरी लियो तो सो गाइस आ चुके हैं हम लोग एकदम एकांत जगह। यहाँ पे कोई नहीं रहता गाइस, और मैं आया हूँ जहाँ पे हम लोग रील शूट करते हैं। मेरे को एक यही अच्छी जगह मिली,
मैं यहीं पे अपनी बाइक लगाऊंगा, थोड़ा सा बैठूंगा, रेस्ट करूंगा, दिल को थोड़ा अच्छा लगेगा, तब मैं यहाँ चलूँगा। बंद करते हैं बाइक को। और ये देखो भाई, यही भाई राइडरों की भाई, जो भी लड़के होंगे भाई, दुनिया में कोई साथ दे चाहे नहीं दे भाई, अपनी गाड़ी ज़रूर देती है भाई। बस इसी के लिए तो ज़िंदा है, बस इसी के लिए, और नहीं तो बाकी सब बेकार है भाई दुनिया में। तो चलो गाइस, रेस्ट करते हैं यहाँ पे, थोड़ा सा अपना माइंड फ्रेश करते हैं, उसके बाद यहाँ से फिर मैं निकलूँगा, ठीक है। अभी टाइमिंग समथिंग हो रहा है 10:18। देखता हूँ कब तक मेरा मन जब तक करेगा, या फिर कोई प्रॉब्लम ना हो, जैसे यहाँ पे पुलिस आ जाती है ना, नाइट में अलाउ नहीं है, दिन में आके रील बना सकते हो। जब तक कोई आता नहीं है, कोई मेरे को डिस्टर्ब नहीं करता है, मैं यहीं बैठा रहूँगा। क्योंकि मन, घर जाने का मन बिल्कुल भी नहीं है मेरा, और मेरे आवाज़ से लग रहा है। सुबह रात के बज चुके हैं 10:32 समथिंग 10:30 बज चुके हैं, और मैं हूँ इस समय घर से 15 किलोमीटर दूर। और ये हाईवे आप लोग पहचान रहे होंगे, मेरे रील में ही दिखे थे। तो है कुछ बातें, इसके लिए मैं यहाँ पे भी हूँ भाई। थोड़ा सा दिमाग मतलब अशांत था, मतलब समझ रहे हो ना, माइंड सही नहीं चलता है, तो उसके लिए मैं सोचा एक राइड करते हैं, राइड करके देखते हैं, शायद मूड सही हो जाए। तो ये नाइट राइड के लिए आया था, सोलो हूँ, कोई नहीं है मेरे साथ, मैं फ़िलहाल मैं भी यहाँ पे बैठा हूँ। और अभी भी मेरा मन देखो शांत नहीं हो रहा है, अभी भी मेरा मन इधर उधर ही जा रहा है। तो मेरे को बस एक उपाय है, जो मेरा 2018 से साथ देती आई है, और अभी तक मेरा साथ दे रही है। मेरी लियो तो बाद में आई, लेकिन पहले मेरा साथ यही देती थी। तो फिलहाल मैं इसको लॉगिन करने जा रहा हूँ, और खेलूँगा भी, कि खेलने के बाद देखता हूँ शायद कुछ माइंड फ्रेश हो। तो ये है मेरा साथ देने वाली विजिमाई, मेरा नहीं एक्चुअली हर एक और लॉन्डो का, जो जिसका दिल टूटा हो, या फिर अकेले हों, या फिर ऐसे हर एक सिचुएशन में लॉन्डो को समझने वाली बस बीजीएमआई। तो मैं लॉगिन कर चुका हूँ मेरे भाई, खेलूँगा, थोड़ा माइंड शांत होगा, उसके बाद ही चलूँगा। क्योंकि भाई मैं आधे घंटे बैठे रहा, जैसा देखोगे मैं टाइमिंग दिखाया, फिर भी मेरा माइंड अभी सही सच में नहीं हुआ, मतलब माइंड में चल ही रहा है। तो देखो भेज रहा है कोई, शायद फ्रेंड ही होंगे, और कौन भेजेगा भाई इतनी रात को। तो चलो मिलते हैं भाई, विजमाई खेलते हैं, थोड़ा माइंड फ्रेश करते हैं, फिर घर चलते हैं, आप लोगों को दिखाएंगे मैं घर कितने बजे जाऊंगा। चलो अभी तो मेरा जाने का मन बिल्कुल भी नहीं कर रहा है, 11:03। अभी जाने का घर मेरा बिल्कुल मन नहीं कर रहा है, क्या लेकिन क्या ही करें। अभी पुलिस आई थी, मैं जैसा कि बताया ना आपको, रात को इधर टहलती है भाई, इधर चोरियाँ वोरियाँ हुई ना, इसलिए। तो अभी जस्ट पुलिस आई थी, मेरा DL देखा, गाड़ी की RC देखी, और बोला कि जल्दी से जल्दी यहाँ से निकलो, घर निकलो। तुम यहाँ कर क्या रहे हो इतनी रात को भाई, उन लोगों की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। तो भाई मैं यहाँ पे कुछ नहीं कर सकता, अब मैं जा रहा हूँ भाई, मैं दोबारा है फिर वो मेरे को कुछ बोले कि या फिर कहीं ले जाए, कुछ कार्रवाई करे। तो चलो बिजमाई खेला, थोड़ा सा अच्छा लगा, निकल रहे हैं भाई घर, अब सीधा घर चलेंगे भाई, क्या ही करें। रात के 11 बज रहे हैं भाई, रात के 11, और मैं निकल रहा हूँ यहाँ से। कोई नहीं है भाई मेरे साथ, कि नहीं कोई है, देख लो आसपास कोई नहीं है, मैं अकेला हूँ, मैं अकेला। ओह माय गॉड। तो
लियो कूल। तो भाई और ड्यूक 390 भाई हैंडल स्टेबिलिटी में के बारे में मैं आपको क्या ही बताऊं, बहुत ही तगड़ी है भाई। और भाई अभी भी थोड़ा अच्छा लग रहा है। और भाई मेरा आज तबीयत भी थोड़ा ख़राब लग रहा है, आवाज़ से आपको पता चल रहा होगा कि आवाज़ मेरी बैठी है। और इधर लाइट कटी हुई है, लाइट नहीं लगा है भाई, लाइट कटी नहीं हुई है। कितनी गई थी भाई मैं नहीं देखा, समथिंग 65 के पार तो हो ही चुकी थी, क्योंकि भाई एयर का प्रेशर इतना मेरे ऊपर आ रहा था ना, मैं आप लोगों को क्या ही बताऊं। भाई एक राइडर की जान और शान उसकी बाइक होती है, और वो लास्ट टाइम तक उसका साथ दे, उसके लिए वही बहुत होता है भाई। कोई उसके साथ हो चाहे ना हो, हर एक मुसीबत में बस उसकी बाइक राइडर के साथ होनी चाहिए। तो गाइस आप लोगों को ये व्लॉग कैसा लगा, अच्छा लगा होगा तो भाई कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना भाई। तो ये व्लॉग यहीं तक मैं यहीं पे एंड करता हूँ भाई। क्या ही कोई कुछ है नहीं इस व्लॉग में, तो लंबा इसको क्या ही बनाऊँ, कुछ दिखाने को ना सुनाने को। और मेरी ज़िंदगी तो भाई वैसे ही पड़ी है भाई, कोई दिक्कत नहीं है भाई। आप लोग का हमारा भाई ऐसे ही आप लोगों के लिए व्लॉग लाता रहेगा। ये तो बस पर्सनली मेरे को बाइक चलाने का मूड कर रहा था, इसलिए मैं निकाल लिया। मैं सोचा कि आप लोगों को आज हाइपर राइड इसी के बहाने आप लोगों को आज एक हाइपर राइड दिखाया जाए, तो मैं दिखाने की कोशिश किया हूँ भाई फुल हाइपर राइड। अगर इससे भी हाइपर राइड चाहिए तो भाई देखना पड़ेगा भाई, मेरे से जो पॉसिबल हुआ है भाई हाइपर राइड करने का मैं किया हूँ। चलो इस व्लॉग को मैं यहीं पे एंड करता हूँ भाई, मिलता हूँ आप लोगों को नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, सी यू, अपना ध्यान रखना भाई।